अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं जनाब नूं अज एक बड़ी अच्छी चीज़ मुतारफ करानी चाह रहा। यह मेरे हत्थ दे विच सुरफी कोल टेबलेट जिहड़ी करशी इंडस्ट्री ने बनाई है, बड़ी रिसर्च बड़ी तहकीक तो बाद, और मैं भी जिहड़ी इहदे ते तहकीक रिसर्च कीती है, क्योंकि ये अंदर मलट्ठी का इस्तेमाल होंदा है। मलट्ठी जिहड़ी है तिब दे अंदर बहुत बड़ा एंटीबायोटिक है। ये 2 गोलियां चूसन के नाल तुहाडे गले के तमाम इन्फेक्शन नूं फौरी आराम देंदी है और ये बहुत अच्छी है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।